हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर पी.एस. तिवारी, आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस कर रहे हैं स्नोरिंग के विषय में कि स्नोरिंग किसे कहते हैं, स्नोरिंग कैसे होता है, इसका सिम्टम्स क्या है और इसका ट्रीटमेंट क्या है। वीडियो देखने के पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले हम आते हैं कि स्नोरिंग क्या है। स्नोरिंग माने क्या है, एक तरह से लाउड आवाज़ निकलती है सोने के समय। इसमें रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर काम करना बंद कर देता है। जब हम नींद में रहते हैं तो स्नोरिंग की आवाज़ आने लगती है। अगर समय रहते इसका इलाज नहीं किया जाए तो यह उम्र के साथ साथ बढ़ता जाता है। इससे इसका ट्रीटमेंट करना जरूरी होता है। ये जो है इसके होने के कई कारण हैं। जैसे पहला कारण है जो एयर ऑब्स्ट्रक्शन है, जो हवा का रास्ता है आने जाने में, ये ब्लॉकेज हो जाता है, ये बंद हो जाता है। बंद क्यों होता है? क्योंकि नेजल पॉलिप हो जाता है। तो नेजल पॉलिप का वीडियो हमने आपको आगे ही दे दिया है। दूसरा कारण है साइनस इन्फेक्शन, जिसका हम आपको वीडियो बहुत ही जल्दी प्रोड्यूस करेंगे। इसके बाद तीसरा कारण नेजल एलर्जी और डेविटेड सिम्टम। तो डेविटेड सिम्टम में क्या होता है कि नाक की हड्डी टेढ़ी हो जाती है, इसलिए हमको खराटे आने लगता है। इसका अगला कारण है गले की और ट्रंक की जो मसल्स होती है रिलैक्स होती है, और जब स्नोरिंग होता है हम सोते हैं तो पीछे की तरफ खींच जाती है, तो इस तरह हमको स्नोरिंग होता है। इसके अलावा एक सबसे बड़ा कारण है कि जो थ्रोट की जो मसल है ये जो है मोटी हो जाती है। जो आदमी जितना मोटा होता है उसके गले की मसल्स उतनी ही मोटी होती है, इसलिए हमको स्नोरिंग होता है। तो आपको हमें बता दिए हैं कि स्नोरिंग किस कारण से होता है। सिम्टम इसके है कि पुअर नाइट स्लीप, आपको जो है रात में ठीक से नींद नहीं आती है, आपको रात में कई बार उठना पड़ता है, आपको मालूम नहीं पड़ता है, आप उठते उठते बैठते बैठते सोते रहते हैं और अचानक सांस बंद हो जाती है। तो हड़बड़ा कर आप जो है ऐसे किए, आप जो ऐसे बैठे हैं, सांस आपकी आ रही जा रही है, आपको पता नहीं चलता है, और अचानक सांस बंद हो जाएगी, आप हड़बड़ा के ऐसे करेंगे। तो ये जो है इसमें जो है इससे प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा जो है रात में जो है आपको कई बार उठना पड़ता है, रात में आपको जो है चेस्ट पेन हो सकता है, रात में गले में चोकिंग हो सकता है, सुबह उठते ही मॉर्निंग हेडेक होता है, दिन भर आपको सुस्ती रहती है, आपको कुछ काम में मन नहीं लगता है। इसमें सबसे बड़ी बात है ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिससे हार्ट पर स्ट्रेन पड़ता है, और लास्ट में अगर आप प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं करेंगे तो आपका हार्ट फेल भी हो सकता है। इसलिए आप स्नोरिंग को लाइटली मत लीजिए, इसका आप जो है प्रॉपर ट्रीटमेंट कीजिए। और ये एलोपैथिक में इसका कोई इलाज नहीं है, आप इसका होम्योपैथिक दवाई करेंगे तो आस्ते आस्ते 2-4 महीना में आपका जो है स्नोरिंग ठीक हो जाएगा। तो आइए आपको हम बताते हैं कुछ इसकी होम्योपैथिक दवाई, जो कि रामबाण दवाई है। अगर आपका सिम्टम मिल जाए, दवाई तो आपकी बहुत सी सारी है, लेकिन आपको हम 4-5 दवाई बताएंगे। अगर आपका सिम्टम उस दवाई से मिल जाता है तो आप जो है दवाई ले सकते हैं। अब कोई प्रॉब्लम अगर होगा तो आप हमसे बात कर सकते हैं, हमको मैसेज कर सकते हैं अगर कोई कन्फ्यूजन हुआ। पहली दवाई आपकी है ओपियम 200। तो ओपियम 200 आप इस बात पर ले सकते हैं कि आपको स्नोरिंग हो रही है, लाउड स्नोरिंग हो रही है, और उसके साथ में घरघराहट की आवाज़ हो, और आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ओपियम तो आप 200 सुबह शाम 4-4 बूंद करके कुछ दिन दे लीजिए, आपका स्नोरिंग हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। दूसरी दवाई है लेमना माइनर। तो लेमना माइनर में क्या होता है, नेजल पॉलिप इसके साथ मिला हुआ है, तो आप लेमना माइनर 200, क्योंकि 30 आज के ज़माने में काम नहीं करती है, तो अगर नेजल पॉलिप के साथ में आपको स्नोरिंग है तो आप लेमना माइनर 200 4 बूंद सुबह शाम कुछ दिन, जब तक नहीं ठीक हो जाए तब तक आप ले सकते हैं। और तीसरी दवाई हो गई चाइना जो है आप बच्चों में दे सकते हैं। कोई बच्चों में जो है स्नोरिंग हो जाती है, जो बच्चे मोटे होते हैं उनको जो है पसीना ज़्यादा होता है, तो उन बच्चों में जो है आप चाइना दे सकते हैं। और एक दवाई और है डेल्कमरा 200। वो आप जो है अगर नोज़ पूरी तरह से ब्लॉक्ड हो गई, आपको मुंह से सांस लेना पड़ता है, तो आप जो है डेल्कमरा 200 सुबह शाम 4-4 बूंद करके ले सकते हैं। लेकिन डेल्कमरा का एक सिम्टम अगर आपको मिल जाए कि ये ज़्यादातर बरसात में होता है। अगर बरसात में प्रॉब्लम ज़्यादा है तो डेल्कमरा सोने में सुहागा है, वो तुरंत आपको काम करेगी। और 5वीं दवाई है अमोन कार्ब। इसमें क्या होता है कि आपको जो है जैसे जो है डेल्कमरा में नोज ब्लॉक हो जाती है, इसमें क्या है आपकी जो है नोज टोटल ब्लॉक हो जाती है, और आपको मुंह से सांस लेने के लिए आप बाध्य होते हैं। तो ऐसी दशा में आप अमोन कार्ब 200 4-4 बूंद
रोज़ सुबह एक दिन छोड़कर एक दिन आप कुछ दिन दे लीजिए तो आपको आराम हो जाएगा। अगली दवाई है फास्फोरस 200, इसको आपको हफ्ता में एक दिन देनी है। इसका सिम्टम यह है कि आपकी डिजायर है कोल्ड चीज़ देने की, माने आपको प्रॉब्लम है जो है साइनस की प्रॉब्लम है या स्टोरिंग की प्रॉब्लम है, लेकिन आप बर्फ़ का पानी पीना चाहते हैं, आइसक्रीम खाना चाहते हैं, अगर ये सिम्टम है तो आप फास्फोरस 200 हफ्ता में एक दिन अगर देंगे तो आपका स्टोरिंग एकदम से ठीक हो जाएगा। अच्छा, एक बात और आपको बोलना है कि आप अगर आपको स्नोरिंग है तो आप अकेले में सोइए, अपने पार्टनर के साथ सोइए। आप तो नींद में रहेंगे, आपको तो कुछ पता नहीं चलेगा, तो पार्टनर आपके स्नोरिंग के विषय में बताएगा कि आपकी स्नोरिंग कैसे होती है, आप उठ के बैठ जाते हैं कि नहीं, आपकी सांस बंद होती है कि नहीं, क्योंकि इसमें पेशेंट सोता रहता है, उठ के बैठ जाता है, फिर भी सोता रहता है, अचानक से सांस बंद हो जाती है, फिर उठ जाता है। तो आपसे कृपा है कि आप जो है ऐसे केस में अकेले मत सोइए, अपने पार्टनर के साथ सोइए और पार्टनर से इसके विषय में पार्टनर से पूछिए कि हमारी स्नोरिंग का क्या हाल है। बहुत सारी दवाइयाँ हैं जिसका डिस्क्रिप्शन करना यहाँ पर मुश्किल है, सब दवाइयाँ तो बता नहीं सकते। अगर आपका सिम्टम कुछ दवाई से मिलता है तो आप जो हमसे बिना पूछे हम आपको डोज बता दिए हैं, आप दवाई ले सकते हैं। अगर आपको इसके बाद भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे बात कर सकते हैं, हमको मैसेज कर सकते हैं, जिसका रिप्लाई हम आपको तुरंत दे देंगे। आशा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हम कोई अच्छा वीडियो आपके पास भेजें तो आपके पास तुरंत पहुंच जाएगा। आपको किसी दूसरे डॉक्टर की दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने आपको डोज भी बता दिया है। हालांकि कुछ डॉक्टर हमको बोले कि आप डोज मत बताया करिए, खाली दवाई बता दीजिए, लेकिन दोस्तों हमारा ये काम नहीं है, हम पूरा डोज सही बता देते हैं, जिससे आपको परेशानी नहीं होना पड़े। अगर आप परेशान हैं तो आप हमसे कॉन्टेक्ट कीजिए, आपको हम बता देंगे। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।